तो भाई तुम देखा कि जड़ी गल्लां थी यहाँ तुम सामने तुम आखन क्लिप देखी होने उस जड़ी यहाँ गल्लां राती बनाईयां हाँ राती मेहनत करदे हाँ दिने मेहनत करदे तां हाँ गल्लां A few moments later. भाई तुम देखा कि जड़ी गल्लां थी यहाँ तुम सामने पिछली वीडियो पिछली तुम आखन क्लिप देखी होने उस जड़ी यहाँ गल्लां राती बनाईयां हाँ राती मेहनत करदे हाँ दिने मेहनत करदे तां हाँ गल्लां जड़ी तैयार कर चुके हो हालांकि उस दिन फिटिंग तक तो चले यारी कमरे दी उसके वो बस यहाँ दो ये ना दो करता कोई भी वेल्डिंग का काम कराना हो हम तो भाव में कराई लिया वो नंबर जो आ गई ना पूरा नहीं सब कुछ